दोस्तों आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हीट पंप क्या होता है। जैसे दोस्तों हमारी हीट है वो दोस्तों हमेशा हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ ट्रांसफर होती है। ठीक है, प्राकृतिक रूप से वो दोस्तों हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ ट्रांसफर होती है। लेकिन दोस्तों जो हीट पंप है ये क्या करेगा दोस्तों, जो हमारी लोअर टेम्परेचर से हीट को लेगा, ठीक है, और दोस्तों हायर टेम्परेचर की तरफ ट्रांसफर कर देगा। क्योंकि दोस्तों जो हीट पंप है इसमें दोस्तों हमें इलेक्ट्रिसिटी देनी पड़ती है, यानी कि दोस्तों जो हमें इससे काम लेने के लिए दोस्तों हमें इसको वर्क देना पड़ता है। ठीक है, यानी कि दोस्तों कुछ एनर्जी देनी पड़ती है, तभी दोस्तों जो हमारा हीट पंप है वो दोस्तों वर्क कर पाता है। ठीक है, तो ये दोस्तों हीट पंप का काम था।